दोस्तों, यहाँ लड़का इन करोड़ों रुपए को छुपाता है 600 वाले बॉक्स के अंदर। गेम खेलने वाले लोगों को बिल्कुल भी नहीं पता होता है कि करोड़ों रुपए कहाँ पर है। इन सारे लोगों के बीच में गेम शुरू हो जाता है और सबसे पहले लड़की आती है जो 800 रुपए देकर 800 रुपए वाले बॉक्स को खोलती है। जब बॉक्स खोलती है तो उसमें से एक पर्ची निकलती है। जब गद्दे पर लिखे पर्ची को निकाल के काफी कुछ ज्यादा खुश हो जाती है। इस लड़के की जो बड़े ही कॉन्फिडेंस में 200 रुपये देकर 200 वाला बॉक्स खोलता है। जब यह लड़का 200 वाला बॉक्स खोलता है तो उसमें से एक पर्चा निकलता है। पर्चे पे लिखे इसे बहुत सारे पैसों को दे दिया जाती है इस लड़की की, जिसकी माँ के इलाज के लिए डॉक्टरों ने करोड़ों रुपए की मांग की है। क्या दोस्तों ये लड़की पैसा जीतकर अपने माँ की जान बचा पाएगी? लेकिन गाइस, जो देखिए आप लोग बड़े बड़े सेलिब्रिटी लोग को तो करोड़ों में लाइक सब्सक्राइब करते हो। आज देखते हैं अपने प्यारे से माँ के लिए कौन कौन लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में वाला इमोजी टाइप करता है। गाइस, मैंने तो कर दिया। लड़की 500 रुपये देकर 500 वाला बॉक्स खोलती है तो उसमें से एक पर्चा निकलता है। पर्चे पे लिखे इसे एक शुगर को दे दिया जाता है।